गाइस कितना तकलीफ से साइट खोल रहा है मेरा भगीना। खाना भी नहीं खाया होगा लगता है, सुबह सुबह में आ गया। अभी सुबह का 7 बज रहा है। खाना 12 बजे खाएंगे मामा। इतना जल्दी आ जाते हो काम पर? हाँ, काम दिया है हम लोगों का खाना होता है 12 बजे। कितना हाजिरी का काम है ये? काम है आज 9 हाजिरी का। 9 हाजिरी 9। 9 हाजिरी एक आदमी का? हाँ, कितना आदमी हो? आदमी हो 6।